वेलकम बैक दोस्त, मैं हूं आपके साथ सौरभ वर्मा। आप देख रहे हो अपना यूट्यूब चैनल। तो इस वीडियो में एक नया पोएम प्रेजेंट किया हूं जो क्लास 12 से है, जिसका नाम ला बेलिडियम सेंस मर्सी है, जिसके राइटर जॉन किट्स हैं। तो देर न करते हुए पोएम के समरी और स्टेंजा पर नजर डालते हैं। लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। प्रेजेंट कविता में कवि ने शस्त्रों से सुसज्जित एक योद्धा का वर्णन किया है जो दया रहित एक सुंदर स्त्री से धोखा पाता है। शस्त्रों से सुसज्जित योद्धा वास्तव में स्वयं कवि ही है तथा वह सुंदर स्त्री फनी ब्राउनी है जिससे वह शादी नहीं कर सका तथा जिसके कारण वो अत्यंत दुख निराशा हुआ। कविता को हिंदी में लिसन करते हैं। कवि एक शस्त्र योद्धा से पूछता है, ओ शस्त्र योद्धा, तुम्हें क्या कष्ट है? तुम अकेले घूम रहे हो, अर्थात तुम्हारा चेहरा दुख के कारण पीला है। अधिक ठंड के कारण झील की घास भी मुरझा गई है तथा कोई भी पक्षी गीत नहीं गा रही है, अर्थात शरद ऋतु आरंभ हो गया है। ओ सहस्त्र योद्धा, तुम्हें क्या कष्ट है? तुम इतने थके तथा दुख से पीड़ित क्यों हो? गिलहरी ने अपने भंडार को जाड़े के लिए अनाज से भर लिया है, अर्थात फसल कट चुकी है। कोई भी ठंड के कारण बाहर नहीं है। तुम्हारे मस्तक पर एक कुमुदनी का पुष्प देखता हूँ, अर्थात तुम्हारा चेहरा रक्तहीन तथा पीला है। तुम्हारा मस्तक चिंता तथा दुख के कारण पसीने से भीगा हुआ है। तुम्हारे गाल की गुलाबी रंग की सुंदरता मुरझा गई है। सहस्त्र योद्धा उत्तर देता है, मैंने एक चरागाह में सुंदर स्त्री देखी। वह अत्यधिक सुंदर थी, मानो जैसे वह परी की पुत्री लगती थी। उसके बाल लंबे, उसके पैर हल्के थे तथा उसकी आंखें अजीब प्रेम की भरी हुई थी। मैंने उसके सिर के लिए फूलों की माला बनाई, फूलों के कंगन बनाए तथा सुगंधित पुष्पों से करधनी भी बनाई। उसने मेरी ओर इस प्रकार देखा मानो वह मुझसे प्यार करती थी तथा उसने मधुर आहें भरी। मैंने उसे अपने तेज दौड़ने वाले घोड़े पर बैठा लिया। दिन भर मैंने उसके अलावा कुछ नहीं देखा, क्योंकि वह एक ओर झुककर परियों की गीत गा रही थी। उसने मुझे एक मधुर तथा स्वादिष्ट कंदमूल, प्राकृतिक शहद और एक प्रकार की स्वर्गीय भोजन दिया। उसने मुझे अजीब भाषा में कहा, मैं तुमसे प्यार करती हूँ। वह मुझे अपनी गुफा में ले गई और वहाँ रोई तथा जोर जोर से आहें भरी। और वहाँ मैंने उसकी मद भरी आँखों को 4 बार चुम्बन करके आँख बंद कर लिया, अर्थात उसे अपना पूर्ण प्रेम दिखलाया। वहाँ उसने मुझे लोरी गाकर सुला दिया और मैंने स्वप्न देखा। आह, मुसीबत आ पड़ी। यह ठंडी पहाड़ी पर देखा गया मेरा अंतिम स्वप्न था। मैंने पीले दिखाई देने वाले राजाओं, राजकुमारों तथा योद्धाओं को भी देखा। वे सभी मृतकों के समान पीले तथा रक्तहीन थे। उन्होंने चिल्लाकर कहा, यह दया रहित स्त्री ने तुम्हें बंदी बना लिया है, अर्थात दास बना लिया है, प्रेम जाल में जकड़ लिया है। मैंने गुफा के अंधकार में उसके सूखे हुए ओठ देखे। उसके ओठ खुले हुए थे, अर्थात भयंकर चेतावनी दे रही थी। मैं जाग पड़ा तथा मैंने अपनी आप को एक ठंडी पहाड़ी के पास पाया। इसी कारण मैं यहाँ ठहरा हुआ हूँ। मैं अकेला हूँ तथा पीले चेहरे अर्थात रक्तहीन चेहरे से घूम रहा हूँ। यद्यपि झील की जंगली घास मुरझा गई हैं तथा कोई भी पक्षी गीत नहीं गा रही है। Here you look difficult word. Oh what can L the knight at arms? कवि यानी जॉन किट्स एक योद्धा से पूछते हैं, ओ योद्धा, तुम्हें क्या कष्ट है? Alone and palely loitering. तुम अकेले घूम रहे हो तथा तुम्हारा चेहरा दुख के कारण पीला पड़ गया है। The sage has withered from the lake. अधिक ठंड के कारण झील की घास भी मुरझा गई है। एंड नो बर्ड्स सिंग, तथा कोई भी पक्षी गीत नहीं गा रही है, अर्थात सर्दी का ऋतु आरंभ हो गया है। हेयर यू लुक डिफिकल्ट वर्ड। ओ व्हाट कैन एल दी नाइट एट आर्म्स? कभी फिर आगे पूछते हैं, ओ योद्धा, आपको क्या कष्ट है? सो है गॉड एंड सो ओ बिगॉन, तुम इतने थके तथा दुख से पीड़ित क्यों हो? द स्क्वायरल्स ग्रेनरी
इज फुल। गिलहरी ने अपने भंडार को जाड़े के लिए अनाज से भर लिया है। एंड द हार्वेस्ट डन, तथा फसल कट चुकी है अर्थात कोई भी ठंड के कारण बाहर नहीं है। हेयर यू लुक डिफिकल्ट वर्ड। आई सी अ लिली ऑन दाई ब्रो, तुम्हारे मस्तक पर एक कुमुदनी का पुष्प देखता हूँ अर्थात तुम्हारा चेहरा रक्तहीन तथा पीला है। विद एंगस मॉइस्ट एंड फेवर ड्यू, तुम्हारा मस्तक मानसिक चिंता तथा दुख के कारण पसीने से भीगा हुआ है। एंड ऑन दाई चेक्स अ फेडिंग रोज फास्ट वेदर एस टू, और तुम्हारे गालों की गुलाबी रंग की सुंदरता मुरझा गई है। हेयर यू लुक डिफिकल्ट वर्ड। आई मेट अ लेडी इन द मेट्स, आगे सहस्त्र योद्धा जवाब देता है, मुझे चरागाह में एक सुंदर स्त्री मिली थी। फुल ब्यूटीफुल अ फेरिस चाइल्ड, वह अत्यधिक सुंदर थी, वह एक परी की पुत्री की तरह लगती थी। हर हेयर वाज लॉन्ग, हर फुट वाज लाइट, उसके बाल लंबे थे, उसके पैर हल्के थे। एंड हर आइज वर वाइल्ड, तथा उसकी आंखें अजीब प्रेम से भरी हुई थी। हेयर यू लुक डिफिकल्ट वर्ड। आई मेड अ गार्लेड फॉर हर हेड, मैंने उसके सिर के लिए फूलों की माला बनाई। एंड ब्रेसलेट्स टू एंड फ्रेग्रेंट जोन, फूलों के माला बनाए तथा सुगंधित फूलों से करधनी भी बनाई। शी लुक्ड एट मी एज शी डिड लव, उसने मेरी ओर इस प्रकार देखा मानो वह मुझसे प्यार करती थी। एंड मेड स्वीट मोन, और उसने मधु भरे आह भरी। हेयर यू लुक डिफिकल्ट वर्ड। आई सेट हर ऑन माई पेसिंग स्टेड, मैंने उसे तेज दौड़ने वाले घोड़ों पर बैठा लिया। एंड नथिंग एल्स सॉ ऑल डे लॉन्ग, दिन भर मैंने उसके अलावा कुछ भी नहीं देखा। और साइड लॉन्ग वुड सी वेंड एंड सिंग अ फेरी सॉन्ग, क्योंकि एक ओर झुककर वह परियों की गीत गा रही थी। हेयर यू लुक डिफिकल्ट वर्ड। शी फाउंड मी रूट्स ऑफ रिलीज स्वीट, उसने मुझे मधुर तथा स्वादिष्ट कंदमूल एंड हनी वाइल्ड एंड मना ड्यू, शुद्ध प्राकृतिक शहद और एक प्रकार का स्वर्गीय भोजन दिया। एंड श्योर इन लैंग्वेज स्ट्रेंज शी सैड, उसने मुझसे अजीब भाषा में कहा, आई लव दी ट्रू, मैं तुमको प्रेम करती हूँ। हेयर यू लुक डिफिकल्ट वर्ड। शी टुक मी टू हर एल्फेन ग्रोट, वह मुझे अपनी गुफा की ओर ले गई। एंड देयर शी वेप्ड एंड साइड फुल शोर, वहाँ वह रोई तथा जोर जोर से आहें भरी। एंड देयर आई शट हर वाइल्ड वाइल्ड आइज विद किस्ज फोर, वहाँ मैंने उसकी मद भरी आंखों को 4 बार चुम्बन करके बंद कर लिया अर्थात उसे अपना पूर्ण प्रेम दिखाया। एंड देयर शी लल्ड मी अस्लीप, वहाँ उसने मुझे लोरी गाकर सुला दिया। एंड देयर आई ड्रीम्ड ओ बिटाइड, वहाँ मैंने एक स्वप्न देखा, मुसीबत आ पड़ी। द लाटेस्ट ड्रीम आई एवर ड्रीम्ड ऑन द कोल्ड हिल साइड, यह ठंडी पहाड़ी पर देखा गया मेरा अंतिम स्वप्न था। आई सा पेल किंग्स एंड प्रिंस टू, मैंने पीले दिखाई देने वाले राजाओं राजकुमारों तथा योद्धाओं को भी देखा। पेल वॉरियर्स डेथ पेल वर दे ऑल, वे सभी मृतकों के समान पीले तथा रक्तहीन थे। दे क्राइड ला बेले डेम सेंस मर्सी दी हैथ इन थ्रेल, उन्होंने चिल्लाकर कहा दया रहित स्त्री ने तुम्हें बंदी अर्थात दास बना लिया है, प्रेम जाल में जकड़ लिया है। आई सा देयर स्टार्व्ड लिप्स इन द ग्लोम, मैंने गुफा के अंधकार में उसके सूखे हुए ओठ देखे। विद हॉरिड वार्निंग गप्ड वाइड, उसके ओठ खुले हुए थे,
तथा भयंकर चेतावनी दे रहे थे। एंड आई अवोक एंड फाइंड मी हेयर ऑन द कोल्ड हिल साइड। मैं जाग पड़ा तथा अपने आप को एक ठंडी पहाड़ी के पास पाया। एंड दिस इज वाई आई सोजर्न हेयर। इसी कारण मैं यहाँ ठहरा हुआ हूँ। अलोन एंड पेलेली लॉटरिंग। मैं अकेला हूँ तथा पीले चेहरे अर्थात रक्तहीन चेहरे से घूम रहा हूँ। दो द सेज इज विदर्ड फ्रॉम द लेक एंड नो बर्ड सिंग। यद्यपि झील की जंगली घास मुरझा गई है तथा कोई पक्षी गीत नहीं गा रही है।